अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं जावेद राव और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अमन फूड सीक्रेट। तो दोस्तों, आज हम बनाने लगे हैं फालसे का शरबत। फालसे का शरबत हम बनाएंगे बहुत आसान तरीके से और बहुत इजी है ये, और इसका मौसम भी है और आप भी इसे ट्राई कीजिएगा। तो ये हम किस तरीके से बना रहे हैं, आइए आपके साथ शेयर करते हैं। ये 2 किलो हमने फालसे लिए हैं, इनको अच्छी तरह साफ़ करके इनको धो लिया है। और एक बात और, आपने धोने के बाद इनको मतलब है फौरी आपने इसको इस्तेमाल में ले आना है, ठीक है। इसको ज़्यादा देर धोने के बाद आपने इसको रखना नहीं है, ठीक है। उसी वक्त आपने इसको धोना है, साफ़ करना है और धोना है, जिस वक्त आपने फौरी तौर पर इसको इस्तेमाल करना है, ठीक है। इसको हम ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड कर लेंगे, ठीक है। तो आइए हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो ये अब हम शुरू करने लगे हैं। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इसमें पहले हम पतीले में बर्फ़ डाल लेंगे अच्छी तरह से। ये देखें, ये देखें। और अब हम इसमें ये फालसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये डाल देंगे। और ये हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, 1 गिलास के करीब आप पानी डाल दें, ठीक है। और ये अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ठीक है। चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें ऐड करें। और कलर के लिए आप अगर चाहें तो इसमें रूह अफ़ज़ा का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। ये इसको हम छान लेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, इसी तरीके से आपने इसको सारा छान लेना है। ये देखें, ये बीज इसके रिमूव कर देने हैं आपने। ये देखें, ये इस तरीके से, ठीक है। और ये देखें, माशाल्लाह ये ज़बरदस्त बनकर तैयार हो गया। और अब हम इसमें ये 1 चम्मच काला नमक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये इसमें शामिल करेंगे। ये देखें, ये इस तरीके से ये देखें, बर्फ़ का इस्तेमाल आपने इसमें ज़्यादा करना है और उसी के ही बस पानी बन जाएगा जो भी होगा, ठीक है। पानी आपने इसमें ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना। ये देखें, माशाल्लाह, जितना ज़्यादा ठंडा होगा उतना ज़्यादा इसका टेस्ट आएगा। ये देखें, ये देखें, ये देखें। अब हम इसको इसकी बोतलें भर लेते हैं।
ये देखिए, ये इस तरीके से आप इनको बोतलों में भर के फ्रिज में भी रख सकते हैं। ये देखें, ये देखें, ये इसको अब हम टेस्ट कर लेते हैं। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़बरदस्त। दोस्तों, आप भी इसे ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।